Hello everyone, myself Avinash Chaudhary. Today we have another episode of Students Talk with our faculty, and today we have Sunit Bhattacharya, an esteemed student of LCC, and we have Prabhat sir, of course. Last time so we had Prabhat sir and we had some beautiful insights from him, and today Prabhat sir is our HOD for physics for LCC and LI 11th coaching classes and 11th integrated academy. Sunit, on the other hand, he was a student of LCC and he did physics, chemistry, maths, biology, all four subjects with us in 2017-18 session. And currently he is studying in AIIMS Raipur, I believe sixth semester, right, Sunit? Yes, Avinash. Yeah, hi. So further ado, I'll let Sunit introduce himself. Sunit, can you just tell us about yourself and, you know, from the starting, where did you do your class 10th? After, where did you did your class 11 and 12, and why did you choose LCC, Wellness Coaching Classes? Okay, so good afternoon everyone. Good afternoon, Prabhat sir. Good afternoon. So I basically did my schooling entirety in Don Bosco School, Panbazar, 1 to 10th, and then 11, 12th too. As for coaching, like jab maine pehli baar science liya tha, to parents bhi bol rahe the ki अभी अगर मेडिकल परस्यू करना है तो प्रॉपर कोचिंग होना चाहिए ना, सॉलिड बैकग्राउंड फाउंडेशन. सो इट वाज अ जनरल कंसेंसस इन आवर फैमिली, लाइक ललन्स कोचिंग क्लास आई गेस वाज ओनली 3 और 4 इयर्स ओल्ड दैट टाइम. सो वी डिसाइडेड दैट दिस वाज द परफेक्ट प्लेस फॉर मी टू बिगिन माय जर्नी. उसके बाद द रिजल्ट इज हियर, लाइक आफ्टर 2 इयर्स ऑफ हार्ड वर्क एंड ऑल्सो अ लॉट ऑफ गाइडेंस एंड सपोर्ट एंड रिलेंटलेस सपोर्ट एंड गाइडेंस फ्रॉम ऑल द टीचर्स इन ललन्स कोचिंग क्लासेस, आई अचीव्ड माय ड्रीम एंड नाउ आई एम हियर following my MBBS course. Sound nahi aa rahi hai, Avinash? Yeah, hi. So Sunit, tumne NEET diya tha. NEET mein tumhara rank tha, state rank tha 2 aur pura Assam mein. Secondly, you have given you have appeared for AIIMS, and currently your rank was 652, and you're currently studying in AIIMS Raipur. So, baki sab jo normally jo class 11, 12 ka jo coaching hota hai, everything is there, and people often tries to be or aspires to be a good doctor. What would you say about your life currently? Like, how is it different from, you know, what is AIIMS basically? Why is it such a sought after thing? Why AIIMS is different? See, what I'll say is that first of all, एक तो चीज़ है कि home state से बाहर जाके पढ़ रहे हो आप एक national institute में. Thing is that सारे India के सारे अलग अलग जगह के बच्चे आते हैं आपके साथ पढ़ने. Even the faculty जो होती है, professors, patients, throughout India से आते हैं. तो आपको exposure मिलता है. आपको like on a personal level you get a feel to grow as a person. And also AIIMS ki kya baat hai ki we are supposed to live up to the standards set by AIIMS Delhi. So all these peripheral AIIMS that have been covered, un pe ek expectation hai ki aapko perform karna us level pe. So there is no room for complacency either for the professors, the doctors, or for us as students. So main to yahi bolunga, agar aapko kabhi national institute, bhale wo JIPMER ho या AIIMS हो या कुछ भी ऐसा मिले, तो ऑलवेज प्रेफर दैट, बिकॉज वन तो एक आपको एक्सपीरियंस मिलेगा बाहर जाकर पढ़ने का, दूसरे लोगों के साथ एडजस्ट और अडेप्ट करने का, यू नो, टू ब्रेक योर ओन स्टीरियोटाइप्स एंड प्रेजुडिसेस. उनको भी लाइक जब मैं बोलता कि मैं आसाम से हूँ तो वो लोग चौंक जाते कि आसाम का लड़का यहाँ क्या कर रहा है, तो वो भी एक स्टीरियोटाइप ही तोड़ना है, क्योंकि उनको लगता है कि नॉर्थ ईस्ट को उनको आइडिया ही नहीं है कैसे लोग वहाँ के क्या करते हैं, तो वो तो एक स्टीरियोटाइप तोड़ना ही है. प्लस सेकेंड है कि द एजुकेशन दैट यू गेट हियर, it is standardized through and through, like jo kitabs hame recommend ki jati hai, the hours that they put in to teach us, the exposure that we get, be it the lab, be it the postings, everything that is there, to wo ek alag level ka hum log ko I'd say expectation rehti hai, plus we have to deliver on that, so overall growth hamari zyada hoti hai. Okay. So as you say just now, ki exterior type hota hai ki Assam ka student AIIMS mein and all these things. So what do you think, what is the reason, what is the basic reason that a lot of students from Assam doesn't clear AIIMS exam, like, you know, doesn't get a seat in AIIMS? Dekhiye, main talking about Delhi AIIMS and jitna maine, ha,
like what I've seen is most of the people here जो उनके डमी स्कूल का वो रहता है उनके यहाँ पे जो कोटा जाके पढ़ते या फिर जो साउथ में नारायण चैतन्य जो रहते हैं तो उनके लिए ये बहुत बड़ा एडवांटेज हो जाता है कि उनको स्कूल में ऐसे 8-9 घंटे नहीं लगाने पड़ते फिर अलग से कोचिंग में 4-5-6 घंटे उनके लिए फिक्स रहता है कि 7 घंटे कोचिंग में पढ़ लिए फिर 8-10 घंटे खुद से पढ़ लिए फिर 6 घंटे सो लिए. सो वही बात थी लाइक जब व्हेन आई फिनिश जब मेरा हो गया था कोचिंग फिर मैंने ज्वाइन कर लिया था उसके बाद जैसे LIA स्टार्ट हुआ यू नो वन ऑफ द पायनियरिंग इनिशिएटिव्स इन असम तो वो लाइक वो एक चीज है कि अगर मैं शायद 2-3 साल बाद अगर मैं मेरा वो एज इन फॉलो होता तो पॉसिबली इफ आई हैड जॉइंड अ डमी स्कूल लाइक दिस LIA जहाँ पे पूरा इंटीग्रेटेड आपको मिल जाता है पूरा सिखाई कोचिंग के साथ साथ आपको बोर्ड का पढ़ाया जा रहा है एंड यू गेट एम्पल टाइम टू स्टडी ऑन योर ओन. सो पॉसिबली आई कुड हैव डन बेटर एंड मच बेटर बट आई एम सैटिस्फाइड विद व्हाट आई हैव क्योंकि देयर आई हैव नो कंप्लेंट्स क्योंकि LCC ने जितनी मुझे हेल्प किया गाइड किया है आई कैन ऑलवेज बी ग्रेटफुल टू देम फॉर दैट. सो प्रभात सर इसी बात पे आपके पास आता है जैसे सुनीत ने बोला इंटीग्रेटेड सिस्टम जैसे होता है कि कोचिंग प्लस स्कूलिंग एक साथ एक ही बार में फ्रॉम मॉर्निंग टू इवनिंग बार बार आपको स्कूल नॉट ट्रेडिशनल मेथड में जैसे बार बार पहले आपको स्कूल जाना पड़ता है उसके बाद आप कोचिंग में आते हैं दूसरी जगह पे जाते हैं फिर जो स्टूडेंट वो थक जाता होगा फिर अपना सेल्फ स्टडी का टाइम बहुत कम मिलता है. आपके हिसाब से सर हाउ डू पुट इंटीग्रेटेड सिस्टम इंटीग्रेटेड अकेडमी और ललन इंटीग्रेटेड अकेडमी इन टर्म्स ऑफ टुडेज एजुकेशन सिनेरियो इन असम. तो जैसा सुन ने भी बोला कि वहाँ पे एम्स में जो बाकी लोग के फ्रेंड लोग हैं वो ऑलरेडी डमी स्कूल में थे तो लोग है कोचिंग टाइमली किया करते थे सेल्फ स्टडी का भी सफिशियंट टाइम मिल जाता था और रेस्ट के लिए भी प्रॉपर टाइम मिल जाता था. बट उसका कहना था कि यहाँ पे जो स्कूल में थे जिससे स्कूल को जाना स्कूल का प्रोजेक्ट वगैरह में काफी टाइम वेस्ट हो जाता था. तो इस सबको देखते हुए जो हम लोगों ने LIA स्टार्ट किया है तो उसको आप इससे आप स्कूलिंग से और डमी स्कूल से आप कंपेयर करेंगे तो आप देखो जो यहाँ पे दूसरे स्कूल में पढ़ा करते हैं मॉर्निंग में तो आप देखो 6 o'clock को जो स्टार्ट होता है तैयार होते हैं स्कूल जाने के लिए 8 to 2, 2:30 क्लास चला जाता है जाने में स्कूल बस से आने में फिर वहाँ पे टाइम वेस्ट होगा टायर्ड हो जाएगा फिर उसके बाद वो कोचिंग करना स्टार्ट करते हैं इवनिंग में कोचिंग स्टार्ट किए 4 to 8 फिर घर गए 8 to 9, 9 o'clock, 9:30 वो घर पहुँचते हैं खाना खाने के बाद मुश्किल से 1 to 2 hours ही उनको सेल्फ स्टडी का टाइम मिल जाता है. तो 2 hours का जो टाइम मिल पाता है उससे वो ज्यादा कुछ कर नहीं पाते हैं मतलब एक तरह से आप बोलिए तो 45 मिनट्स पर सब्जेक्ट वो दे पाए बट उसको आप कंपेयर करेंगे हम लोग के LIA वाले प्रोग्राम से इंटीग्रेटेड प्रोग्राम से तो हम लोग सेम टाइम पे मॉर्निंग वाले टाइम पे 8 to 2:30 उसी में हम लोग कोचिंग की सारी फैसिलिटी प्रोवाइड करते हैं लैब के टर्म्स में भी लैब भी हम लोग करवाते हैं जो भी उसके कोर्सेज में है तो और साथ साथ बोर्ड के भी हम लोग कुछ क्लासेस करवाते हैं मतलब एक ही पैकेज में सारा कुछ हो जाता है स्कूल प्लस कोचिंग. 2:30 के बाद वो घर जाकर थोड़ा रेस्ट लेने के बाद वो सेल्फ स्टडी करेंगे तो हमें लगता है कि मोर देन 7 to 8 hours उनको सेल्फ स्टडी का टाइम मिल जाएगा. तो आप पर सब्जेक्ट काउंट कर लो 2.5 hours पर सब्जेक्ट वो दे रहे हैं तो कितना इंप्रूवमेंट होगा उनके परफॉर्मेंस में कितना जंप होगा. ये कोई भी आप 11 कोई पर्सन आप देख लीजिए अभी उसको भी समझ में आ जाएगा इतना जो जंप हो रहा है सेल्फ स्टडी की टाइम मिल रही है तो उससे कितना अच्छा कर सकते हैं वो. तो ये काफी अच्छा कोर्स रहता है हम लोग का काफी बेनिफिट मिलता है स्टूडेंट लोग का जो हेक्टिक शेड्यूल जो स्कूल का है उससे बचकर हम लोग ज्यादा कुछ कर सकते हैं परफॉर्मेंस में भी इंप्रूवमेंट आ सकता है. और ऐसा नहीं बोर्ड का भी हम लोग प्रिपरेशन करवाते हैं पैरेलली सब सारे क्लास चलता है एंट्रेंस का और बोर्ड का दोनों का पैरेलली क्लास चलता है जिससे काफी बेनिफिट मिलता है स्टूडेंट्स लोगों को. करेक्ट सर करेक्ट. सो ऑब्वियसली स्टूडेंट को अगर दिन में इतना टाइम मिल जाएगा तो एट द एंड ऑफ द ईयर हम लोग अगर कैलकुलेट करें तो ऑब्वियसली जो जिसको ज्यादा टाइम मिला है सेल्फ स्टडी का वही अच्छा करेगा. कमिंग बैक टू सुनीत तुमने फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स बायोलॉजी तुम्हारा जो बोर्ड का ये क्वेश्चन बहुत सारे स्टूडेंट्स का आता है तो मैं पर्सनली मुझे मैं फेस करता हूँ इस चीज को. बहुत सारे स्टूडेंट्स पूछते हैं कि सर फिजिक्स केमिस्ट्री मैं नीट का प्रिपरेशन करना चाहता हूँ या फिर मैं मेडिकल का प्रिपरेशन करना चाहता हूँ कैन आई टेक मैथ्स एज माई फोर्थ सब्जेक्ट और मैथ्स का मुझे कुछ प्रॉब्लम आएगा क्या मैथ्स अगर मैं लू तो मैथ्स का मुझे कुछ प्रॉब्लम आएगा क्या शायद मुझे ज्यादा टाइम मैथ्स में देना पड़ेगा लेकिन मैं नीट का प्रिपरेशन कर रहा हूँ विल इट बी हार्मफुल टू मी लेटर ऑन. So what do you think about this? Because you have prepared for both maths and biology. So what do you think about this? See, if you are, agar se
तीन टाइप के स्टूडेंट्स है कि जो नीट और जेई दोनों देना चाहते हैं या फिर जो सिर्फ बोर्ड्स में लाइक जैसे मेरे स्कूल में मैथ्स कंपलसरी था सो इट वाज नॉट ऑप्शनल तो या फिर उसके लिए लोग अलग से पढ़ना चाहते हैं सो मतलब सिर्फ नीट देना है बस स्कूल में पढ़ना पड़ रहा है तो उसके लिए मैं बोलूंगा यू कैन गो विथ इट बट इट्स नॉट नेसेसरी जैसे मुझे पेरेंट्स ने बोला कि जेई का भी ऑप्शन रखना तो अगर आपको दोनों रखने तो आपको वो करना पड़ेगा अब जैसे मेरे लिए मुश्किल था क्योंकि मैं स्कूल से आता 3 बजे फिर 4 बजे दौड़ के कोचिंग आते आते घर 9 बजे सो आई कुड बेयरली गेट एनी डिटेल्स प्रभासर ने बोला 40-45 मिनट से ज्यादा आप दे नहीं सकते सब्जेक्ट को तो वो एक इफेक्ट जरूर होता है बट अगर आपके पास टाइम है अगर आप LIEF ऐसे कुछ इनिशिएटिव में पार्ट ले रहे हो और आपको इफ यू आर रियली रियली मैं बोल रहा हूँ कि रियली वांट टू कीप इट क्योंकि बाद में हेक्टिक हो जाता है जरूर क्योंकि बायो इज वेरी एक्सटेंसिव एंड मोस्ट ऑफ इट इज रोट लर्निंग वैसे ही करना पड़ता है प्लस आपको फिजिक्स केमिस्ट्री कॉन्सेप्ट्स पढ़ के न्यूमेरिकल्स तो ऑब्वियसली आया अगर आपको नीट देना है इफ यू रियली वांट टू बी अ डॉक्टर आईड से फोकस ऑन दैट एंड अगर स्कूल में मैथ्स है तो वो आप बोर्ड से खुद से पढ़ के भी कर सकते हो या फिर अगर आपको पढ़ाया जाए कोचिंग में भी आप एक सिंपलिस्टिक वे में उसको अप्रोच कर सकते हो तो बोर्ड्स की चिंता तो ना ले मैं बोलूंगा अगर आपको पढ़ाया जाए अगर स्कूल से करके कोचिंग में कर रहे हो या फिर अगर आप जैसे LIEF में पढ़ रहे हो इंटीग्रेटेड मैथ्स का कर रहे हो देन इट शुड बी ऑफ नो वरीज बट दैट इज मैं बोलूंगा वही स्टूडेंट पे डिपेंड करता है कि व्हाट इज द बैटल यू हैव टू चूज योर ओन बैटल्स ना बात वही है कि आपको नीट पे ज्यादा फोकस करना है आप जेई वाले हो बायोलॉजी ऐसे सप्लीमेंट्री आपने रखा है तो आईड से प्रेफरेंशियली पिक वन एंड स्टिक विद इट लेकिन अगर बात हुई जैसे आपने बोला कि मैथ्स मैंने कैसे किया तो वही रेगुलर प्रैक्टिस एक हो जाता था करना पड़ता था कि DPP सर देते थे फिर खुद से जो एक्सरसाइजेस दी जाती थी प्रैक्टिस बुक्स के लिए तो वो थोड़ा बहुत रहता था ओके सो टॉकिंग अबाउट इट एज तुमने जैसे बोला कि एक सब्जेक्ट का मैक्सिमम 45 मिनट्स और ऐसा कुछ टुडे यू आर इन अ वेरी सक्सेसफुल पोजीशन आई वुड से क्लियरिंग एम्स एंड क्लियरिंग नीट दैट टू इन सेकंड पोजीशन एंड क्लियरिंग एम्स इन 652 रैंक सो व्हाट वाज योर शेड्यूल टू स्टडी क्योंकि तुम्हारे पास जो सब्जेक्ट्स थे हाउ डिड यू स्टडी आफ्टर गोइंग होम बेसिकली क्योंकि कोचिंग स्कूलिंग तो अलग अलग था ही उसके बाद तुम घर पे जब जाते थे व्हाट वाज योर शेड्यूल हाउ मच टाइम डिड यू गिव टू इंडिविजुअल सब्जेक्ट और जिस सब्जेक्ट में मान लो just I'm giving an example if physics was a subject that you found comparatively tougher like how did you manage that like how did you give more time to that or you know they tried to do something very particular in that subject something like that what was your schedule dekhiye like by the time I would reach home from coaching it was almost 9 PM so aur mujhe aadat nahi thi raat jaake padhne ki so initially jab joined kiya tha 11th ke baad I used to struggle a lot ki ek do ghante padh ke fir neend aane lagti thi I could barely keep up So it took me 3 or 4 months to get used to it. But then again, my priority was that I was coaching. I was studying boards. I was exams 1 month before I would start for boards. Unit test or half yearly or finals. So by that, I would reach home 9 PM. Whatever that day was studied, if physics and chemistry class was, then I DPP solve. I was studying the relevant thing. The professor had studied it. I would notes take notes once. Balance take notes take notes. Then the book recommended was, suppose DC Pandey or HC Verma. Especially 11th and 12th मैंने HC Verma almost 1.5 साल मैंने सॉल्व किया था तो टाइम था मेरे पास तो आई यूज टू फॉलो इट अप लाइक दैट एंड देन बोर्ड्स के जस्ट 1 महीने पहले मान लीजिए हाफ ईयरली फाइनल्स जो भी स्कूल में टेस्ट होता था आई वुड जस्ट स्टार्ट रीडिंग थ्रू NCERT प्लस क्योंकि बेस तो मेरा कोचिंग में बनी चुका था क्वेश्चन तो अलग आने नहीं है आपको बस वैसे पुट करने की टीचर खुश रहे स्कूल में वही बात रहती है एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली मैं तो बोलूंगा अगर बोर्ड्स के लिए अगर किसी को करना है कुछ तो या तो जैसे गाइड बुक्स आते हैं दिनेश वगैरह के वो आप फॉलो कर सकते हैं या फिर बेस्ट अगर आपको 12th के लिए प्रिपेयर करना है तो ओसवाल के आते हैं पास्ट ईयर्स पेपर्स जो मैंने लिटरली बोर्ड से 2 महीने पहले स्टार्ट किया था आई जस्ट वेंट थ्रू दोस क्वेश्चंस एंड दैट इज व्हाट इट केम मैथ्स हो गया फिजिक्स केमिस्ट्री ऑलमोस्ट डिटो पास्ट ईयर पेपर्स उसने उठा के रख दिए बस पेपर में सो दैट बिकेम वेरी इजी फॉर मी लेकिन वही बात है कि अगर जैसे LIEF डमी स्कूल वगैरह होता ज्यादा टाइम मिलता है तो ऑब्वियसली HC Verma के मैंने बोला 11th मैं एसी वर्मा में करता रहता था पहले टफ लगता था लेकिन धीरे धीरे प्रभात सर भी डाउट सॉल्व करके देते थे मैं भी लगा पड़ा रहता था तो बाय द टाइम आई एंटर्ड 12th इलेक्ट्रिसिटी जब पढ़ाया जा रहा था तो बस खत्म किया जा रहा था लेकिन वही टाइम बहुत एक्सटेंसिव लगता है सो देन आई डिसाइडेड टू शिफ्ट टू मोर ऑब्जेक्टिव पैटर्न लाइक DC Pandey एक्सेट्रा व्हिच वाज गुड इनफ फॉर नीट और जैसे आपने बोला ना कि जो सब्जेक्ट टफ लगता है जैसे फिजिक्स का हो गया या फिर केमिस्ट्री में मान लिए इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री जो मतलब थोड़ा रोट लर्निंग रहता है तो उसके लिए तो मैं बोलूंगा ज्यादा एफर्ट दीजिए क्योंकि जो इजी है वो हो जाएगा आपसे
बात हुई है फिजिक्स केमिस्ट्री की, ऐसी बात है ना, एक बार आपने वो एफर्ट करके ग्राइंड, व्हेन यू प्रैक्टिस इट अ लॉट ऑफ टाइम इट बिकम सेकंड नेचर टू यू, मसल मेमोरी बन जाती है उस टाइप की क्वेश्चंस की। लीवर वाला क्वेश्चन है, अच्छा ये तो सॉल्व किया था, जैसे हो जाएगा आराम से। केमिस्ट्री में ऐसा क्वेश्चन, इक्वेशन बैलेंस करना है, अच्छा ये तो ऐसे डालना है, सब कुछ आपको पता होता है। स्पेशली क्योंकि, और तब क्या था कि कोचिंग क्लासेस में हम लोग फोकस करते थे कि जो डेढ़ घंटा पढ़ाया जा रहा है उसी को उसी वक्त समझ के नोट्स बना के तभी समझ ले, तो बाकी बाद में रिवाइज करने में कम टाइम लगेगा। सो दैट इज हाउ इज टू मैनेज माय टाइम। ओके ओके, सो टॉकिंग टू यू व्हाट आई फील एग्जैक्टली इज दैट यू नेवर गिव अप, इवन इफ यू डिडंट हैव टाइम यू नेवर गिव अप, यू केप्ट ऑन ट्राइंग, कीप ट्राइंग ट्राइंग। सो ये प्रॉब्लम बहुत सारे स्टूडेंट्स को होता है कि मोटिवेशन खत्म हो जाता है, क्योंकि उनको बहुत मेहनत लगती है। कुछ सब्जेक्ट ऐसा लगता है कि एक क्लास अगर बाय चांस किसी अनफॉर्चुनेट रीजन से, अगर कोई भी वजह से क्लास मिस कर दिया, नेक्स्ट क्लास अगर उनको समझ में नहीं आया तो दे ऑफन गेट नर्वस, एंड वी फेस अ लॉट ऑफ स्टूडेंट्स लाइक दिस, दे गेट नर्वस एंड दे आर लाइक ओके फाइन, अब मेरे से नहीं होगा, इसके बाद शायद मैं नहीं कर पाऊंगा। तो तुमसे बात करके मुझे आज ऐसा लग रहा है कि यू नेवर गेव अप, सो व्हाट वुड बी योर एडवाइस टू देम, लाइक because you have suffered the same thing, you have been through the same thing, you didn't have time because you studied in a coaching traditional school system, after that you didn't have time, but still you cleared and cleared very good, I have to say. So what would be your suggestions to them that, you know, who are facing through this, because abhi ka jo time hai, it's a pandemic situation, already people are demotivated, already people are depressed, so the mental strength to prepare for a national exam like this, which is I would say one of the topmost exams and one of the toughest. So the mental capacity has to be in a perfect state. It has to be completely good. So what would be your suggestions to them who are feeling like this today? See, the first thing I'd say is, jo mujhe Lalan sir ne pehle bola tha, ki agar average student bhi, if he puts in the effort, if he puts in the hard work, even he can come out on top. तो उस बात पे मैं ये बोलूंगा कि हाउ बैडली डज पर्सन वांट इट, कितना बुरा मुझे एमबीबीएस, लाइक डू आई वांट टू गेट इनटू प्रेस्टिजियस कॉलेज, हाउ बैडली डू आई वांट टू गेट इनटू आईआईटी और एनआईटी, हाउ बैडली डू आई वांट टू सक्सीड, भले वो आपका पर्सनल एंबिशन हो या आपके पेरेंट्स के लिए, जो भी आपको पैशन के लिए हो, मेन थिंग वही थी मोटिवेशन। बहुत लोग बोलते हैं मोटिवेशन बहुत ही फिकल चीज होती है, मेन चीज की डिसिप्लिन। डिसिप्लिन एक बार आपका रिदम सेट हो जाता है ना, तो आपको रिदम तोड़ने का मन नहीं करता। जैसे आप जिम जाना स्टार्ट करते हो, पहले बहुत मोटिवेशन का दिक्कत होता है, लेकिन वंस यू स्टार्ट पुटिंग इन, एक दो हफ्ते के बाद आप जिम जाते ही रहते, खुद से जाते रहते, वो ऐसे पूरा रिदम सेट हो जाता है। पढ़ाई के साथ सेम बोलूंगा कि आप एक फिक्स कर लीजिए अपना टाइम शेड्यूल दिन में, कितना मिनट में इसको देना चाहते हो, कितना टाइम देना चाहते हो। अगर वीकेंड, अगर सपोज आप ट्रेडिशनल स्कूल एंड कोचिंग कर रहे हैं, वीकेंड्स आपको फ्री मिल रहे हैं सैटरडे संडे, तो उसमें आप मैक्सिमाइज कीजिए जितना आप कर सकते हैं। कुछ लोग हो सकते हैं कि चार पांच घंटे सो के वो लोग कर लेते, कुछ लोग एट आवर्स चाहिए होते हैं, सो यू हैव टू बैलेंस दैट। And main thing is just keep on pushing, keep on pushing. क्योंकि आप ही नहीं, आपके साथ लाख लाख स्टूडेंट्स इस पूरे इंडिया में, वो लोग भी कोशिश कर रहे हैं। तो मेरा बात है कि क्या मैं उनसे कम हूँ कि मैं नहीं कर पाऊंगा? बिल्कुल नॉट। आई कैन डेफिनेटली वर्क एज हार्ड और इवन बेटर देन देम टू कम आउट ऑन टॉप। तो वही बात रहती है कि यू हैव टू पुट इन द हार्ड वर्क एंड मोटिवेशन। मैं बोलूंगा ऑब्वियसली मेंटल हेल्थ डज कम इन टू प्ले, यू हैव टू स्टे चीयरफुल, यू कांट बी बॉक्स डाउन विद नेगेटिविटी। तो आपको जो हॉबीज है, थोड़ी बहुत लेजर टाइम में आप थोड़ा बहुत उसको परस्यू करें, बैडमिंटन हो गया, खेलना है, फिर कुछ एक स्पोर्ट्स, रीडिंग बुक्स। बट दीज टू इयर्स मैं तो वही बोलूंगा, 11 12 स्पेशली, अगर आपको, इफ यू हैव टू स्ट्राइव एंड रियली वर्क हार्ड, दीज आर टू इयर्स। सोशल मीडिया साइड पे रख दीजिए, बिल्कुल छूना ही नहीं है, बेसिक बस काम कर दीजिए एंड जस्ट एंजॉय द प्रोसेस ऑफ ग्रोथ। वो लोग बोलते हैं बहुत ही रिगरस रहते हैं, नहीं, साइंस इज अ वेरी वंडरफुल सब्जेक्ट टू स्टडी, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स बायोलॉजी जो भी होता है, मजा आता है उसको पढ़ के, उसको चीज समझने में। तो मैं तो बोलूंगा कि जस्ट नेवर गिव अप, नेवर लूज अप, एग्जैक्टली जैसे आपने बोला, एंड जस्ट कीप ऑन पुशिंग एंड कीप ऑन हसलिंग, जब तक आपको वो मिल ना जाए, जब तक आपका गोल आपके पास ना जाए, अंटिल यू फील कॉन्फिडेंट कि हाँ आज मैं एग्जाम में बैठ रहा हूँ, तीन घंटे देने हैं, आराम से हो जाएगा मेरा। तो उस मुकाम तक पहुंचने के लिए आपको वो मेहनत करनी पड़ेगी, एंड योर टीचर्स विल ऑलवेज हेल्प यू। मैं इतने बार पहले जब प्रभास ऐसे पढ़ता था, डर लगता था कि सर थोड़े डांट देते थे क्लास के बीच में, बट डाउट्स समझाते थे बहुत प्यार से समझाते थे, एकदम मतलब कोई फिक्र ही नहीं दे, हमेशा कुछ भी, कभी भी कोई भी डाउट हो, कभी भी जाके पहुंच जाओ, क्लास के पहले, क्लास के बाद, आधे घंटे एक ही क्वेश्चन में लगा दो या फिर दो तीन क्वेश्चन हो जाए, नेवर एनी वरीज, नथिंग लाइक दैट। तो आपके पास जो सपोर्ट सिस्टम रहेगा उसका फायदा उठाइए, आपके पेरेंट्स हो गए, आपके कंपेट्रियट्स हो गए, आपके टीचर्स जो है, मेक द मोस्ट ऑफ देम एंड जस्ट पुश ऑन एंड वर्क हार्ड, मैं यही बोलूंगा। Correct, absolutely right, absolutely right. So, Prabhat sir, आपसे एक क्वेश्चन है।
लास्ट ईयर भी स्टूडेंट्स को बहुत सारे टाइम मिल गए थे नीट के प्रिपरेशन के लिए, जेई के प्रिपरेशन के लिए, एवरीथिंग लाइक दैट. और आप इतने साल से पढ़ा रहे हो, फिजिक्स पढ़ा रहे हो, तो आपको ऑब्वियसली जब आप लोग क्लास लेते हैं, हम लोग ये बात ललन सर के साथ भी डिस्कस कर रहे थे कुछ दिन पहले, जब क्लास लेते हो आप लोग, सो आप लोगों को पता होता है कि ये स्टूडेंट रिजल्ट देगा, ये अच्छा स्टूडेंट है, ये इतना अच्छा करेगा, ये उतना अच्छा करेगा, इसका अच्छा रैंक आएगा. बट कोई कोई टाइम पे ऐसा भी हो जाता है वो नहीं आता, उसके थोड़ा सा नीचे या फिर आसपास चले जाता है. सो फॉर द करेंट जेनरेशन, फॉर द करेंट स्टूडेंट्स हु आर स्टडिंग नाउ, आपको क्या लगता है कि कौन से मिस्टेक्स करते हैं जो स्टूडेंट्स आपको लगता है कि एक्सपेक्टेड रिजल्ट देने वाले हैं, वो क्या मिस्टेक्स कर सकते हैं जिसके वजह से उनका ये थोड़ा सा रैंक का इधर उधर हो जाता है? ताकि ये मैं आपको इसीलिए पूछ रहा हूँ, सो दैट स्टूडेंट्स हु विल अपीयर दिस टाइम दे कैन लिसन टू यू, और ये सुन के उन लोग को वो रिपीट ना हो, वो मिस्टेक्स रिपीट ना हो. हाँ, तो इसको ऐसा होता है कि जैसे अभी एक हफ्ता के बाद जेई मेन का एग्जाम है, तो हम लोग ने तो कोर्स था 2 महीना पहले खत्म कर दिया था जेई मेन का, जो देने वाले हैं स्टूडेंट. तो अभी ये जो बीच में उन लोग की स्ट्रेटजी है उसमें थोड़ा वो लोग डाइवर्ट हो जाते हैं, जिस कारण ऐसा है उनका स्कोर जो एक्सपेक्टेड है वो आ नहीं पाता है. तो उन लोग के लिए हम बोलना चाहेंगे कि ये जो टाइम में अभी जो 1 वीक का जो टाइम है, तो उसमें आप ये तो मान के चलो लास्ट ईयर 2020 जेई मेन में जो क्वेश्चन आए थे, जिस टाइप के लेवल थे, इस साल भी वही मेंटेन होगा, क्योंकि लास्ट ईयर भी यही पेंडेमिक सिचुएशन था, इस बार भी उसी तरह चल रहा है. तो हम तो बोलेंगे पूरा कॉन्सेंट्रेट हो जाना है, लास्ट ईयर का जो PYQ है, पास्ट ईयर क्वेश्चन बैंक है, उसको सॉल्व करना है, उससे रिलेटेड जो भी कंसेप्ट है उस पर ध्यान देना है. और जैसा कि जेई मेन में स्ट्रेटजी जो जेई मेन थर्ड एंड फोर्थ होने वाला जो है, तो इसका लेवल फर्स्ट और सेकंड जैसा ही रहेगा, क्योंकि हमें क्योंकि रैंक जो डिसाइड होगा एनटीए की तरफ से वो तो अमंग होगा ना स्टूडेंट के बीच, फर्स्ट अटेम्प्ट, सेकंड अटेम्प्ट और आने वाले थर्ड और फोर्थ. तो बेंचमार्क जो क्वेश्चन का रहेगा वो वही रहेगा जो फरवरी मार्च में जो हुआ था उसी में रहेगा. तो आपको स्टिक कर जाना है फरवरी मार्च वाले क्वेश्चन पे, उसी से रिलेटेड क्वेश्चन को कंसेप्ट को पढ़ना है, अपने आप को प्रिपेयर करना है अच्छा. और एक और बात, ये जो अभी नया जो अभी कोई नया प्लानिंग नहीं होनी चाहिए, पहले का जो प्लानिंग है उसी पे एकदम स्टैटिक हो जानी चाहिए. जो अपना स्ट्रेंथ है उसी पे ध्यान देना है, वीकनेस पे तो अभी ध्यान देने से कुछ होगा नहीं, एक हफ्ता में तो अपना वीकनेस सुधार नहीं सकते हो. तो अपना जो स्टडी का जो है 75% टाइम अपने स्ट्रेंथ पे देना होगा, 25% टाइम है वो थोड़ा वीकनेस पे दे दो. उससे क्या होगा कि लेवल तो मैं बोल रहा हूँ लेवल इजी होने वाला है जेई मेन का इस बार भी, जैसा फरवरी मार्च में हुआ था लास्ट ईयर, इस साल भी उसी तरह होगा. तो इसीलिए है कि 25% वीकनेस पे टाइम दो, उससे क्या होगा इतना लेवल आपका हो जाएगा कि जो फंडामेंटल टाइप्स के क्वेश्चन है वो आपसे सॉल्व हो जाएंगे. तो जैसा सुनीत ने बोला, सोशल मीडिया ऐसे साइट से अभी बिल्कुल दूर रहना है, उससे क्या होगा मेंटली रिलैक्स भी रहोगे, आराम रहेगा, ब्रेन अच्छे काम करेगा, इंप्रूवमेंट होगा, थिंकिंग पावर बढ़ेगी, जिसका हेल्प आपको एग्जाम में होगा. और फिर क्या है, एक तो आपका जो स्क्रीन स्टडी वाला जो पैटर्न जो चला आ रहा है एक साल से, मैक्सिमम है वीडियो ऐसा देखने पे ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना है, आपने जो प्रॉपर नोट्स बनाए हैं उसी पे ध्यान देना है, उसी को देखना है, क्योंकि वो आपका लिखा हुआ है, आपने मेन पॉइंट लिखा है, तो पेज आप बस पलटते जाओगे तो आपको कैच करता जाएगा क्या कंसेप्ट लिखा था, कहाँ क्या मिस्टेक हुआ करता था. तो ये जरूरी है. और जैसे कि मॉक टेस्ट तो देना ही है, हम लोग भी मॉक टेस्ट में हर अल्टरनेट डे हम लोग भी मॉक टेस्ट लिया कर रहे हैं. तो आपको भी जो जिस कोचिंग से हो, जहाँ पढ़ते हो, वहाँ पे विश्वास रखो और मॉक टेस्ट दो, क्योंकि जेई मेन का तो एग्जाम ऑनलाइन होने वाला है. तो मॉक टेस्ट में भी आप अल्टरनेट डे दिया करो, ज्यादा मॉक टेस्ट देना भी ठीक नहीं रहेगा, क्योंकि उससे ब्रेन है वो एनर्जाइज नहीं होगा. और मतलब टेस्ट का मतलब क्या हुआ, टाइम बाउंडेड प्रिपरेशन हुआ, इससे आपका ब्रेन इंप्रूवमेंट नहीं होगा, बस टाइम मैनेज होगा, एग्जामिनेशन टेम्परामेंट इंप्रूवमेंट होगा. बट एग्जाम में अच्छा करने के लिए आपको थिंकिंग पावर हाई होनी चाहिए, स्टडी अच्छी होनी चाहिए, तो उसके लिए आपको सेल्फ स्टडी भी करना पड़ेगा. तो ये सब बेसिक पॉइंट्स है, आने वाले 1 वीक में आप ऐसा करो तो देखना आप अच्छा स्कोर कर पाओगे जेई मेन. सर ओके, थैंक यू फॉर दैट. एंड अगेन, जो आज का कंपटीशन लेवल है, ऑफ कोर्स इट हैज इंक्रीज्ड फ्यू मार्जिंस फ्रॉम द लास्ट फ्यू इयर्स. सो पेपर का आप जो आप जैसे लास्ट ईयर ही 720 रैंक, टोटल 720 मार्क्स के दो स्टूडेंट थे, तो कंपटीशन जो है, अभी पेपर का मैं लेवल का बात नहीं कर रहा हूँ, मैं कंपटीशन जो है वो टफ होते जा रहा है.
धीरे धीरे वो हर ईयर एवरी ईयर इज गेटिंग टफर एंड टफर. तो सर जो बात है कि प्रिपरेशन लेवल, मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स आई थिंक 90% ऑफ द स्टूडेंट्स स्टार्ट्स फ्रॉम क्लास 11, क्लास 11 12 वो लोग कोचिंग या फिर जो एक्चुअल उनका एम होता है डॉक्टर हो मेडिकल हो या फिर जो जेई का एग्जाम हो उनके लिए जो प्रिपरेशन करते हैं वो लोग क्लास 11 और 12 में करते हैं. कोई कोई स्टूडेंट उसके बाद एक साल ड्रॉप देते हैं उसमें भी जाते हैं. बट व्हाट इज योर ओपिनियन ऑन प्री फाउंडेशन कोचिंग जो क्लास 8 से स्टार्ट हो जाता है. सो हाउ इज इट यू नो हाउ कैन इट हेल्प अ स्टूडेंट टू बिल्ड अ कंप्लीट यू नो बेस फॉर देम जिससे वो कंप्लीटली उस कंपटीशन में सबसे आगे रह सके. ऐसा है कि 8-9 तक तो बहुत लोग को खासकर गांव एरिया वाले हैं या कुछ सिटी में भी है वो लोग को ज्यादा कुछ मालूम नहीं होता है कि इंजीनियरिंग क्या होता है, जेई क्या होता है, एम्स क्या होता है, जेई मेन एडवांस सब क्या होता है. इन लोगों को तो 7-8 तक तो कुछ पता ही नहीं चलता. तो ये लोग तो एक तरह से नाम भी नहीं सुन पाते हैं उस समय तक. तो ये लोग आते आते जब 11th क्लास में आते हैं तो इन लोग को लगता है कि काफी कुछ हम लोग मिस कर दिए हैं अपने जो भी अमंग स्टूडेंट्स जो भी फ्रेंड लोग हैं. कुछ लोग 8th और 9th में ही प्रिपरेशन स्टार्ट कर देते हैं. उससे क्या है कि एक फंडामेंटल बेस जो है वो बनता रहता है कि आपको क्या पढ़ना है, आने वाले टाइम में क्या क्या पूछा जाएगा, क्या क्या रिक्वायरमेंट है. तो जो फंडामेंटल्स है वो पहले से बना रहता है, उनका माइंडसेट उसी की तरफ हो जाता है, उसका जो डिसिप्लिन है एजुकेशन में या स्टडी में सेल्फ स्टडी वो बना रहता है. साइंस एक तरह से साइंस का जो बेसिक जो स्ट्रेटजी होता है वो सब वो लोग मतलब एक जो ग्रिप चाहिए साइंस को अच्छे से हैंडल करने के लिए वो 8th 9th 10th से ही वो लोग अगर स्टडी कर जाएंगे तो वो अच्छे से आगे इसी को वो लोग और मतलब इसी को और अच्छे से वो कर पाएंगे. 11th 12th आते आते वो लोग काफी अच्छा लेवल पे पहुंच जाएंगे जो आगे रैंक लाने में उसको काफी हेल्प करेगा. जैसे मैंने अभी हमारा LCC के तरफ से एक वन एक्सेप्शनल रिजल्ट केम आउट अरोहन हजारी का. अरोहन वाज डूइंग क्लासेस फ्रॉम क्लास नाइन से LCC के साथ था एंड राइट नाउ अभी रिसेंटली ही हैज टॉप्ड द रैंक फ्रॉम नॉर्थ ईस्ट. रैंक वन आया है फिजिक्स ओलंपियाड एंड केमिस्ट्री ओलंपियाड में. तो जो उनका एसोसिएशन ऑफ केमिस्ट्री टीचर्स का जो होता है ओलंपियाड उसमें से केमिस्ट्री में भी रैंक वन और फिजिक्स में भी रैंक वन. तो विच इज अ वेरी एक्सेप्शनल रिजल्ट. दिस काइंड ऑफ रिजल्ट्स जो बात है कि दिस काइंड ऑफ रिजल्ट कैन इट बी एक्सपेक्टेड बिकॉज ही स्टार्टेड फ्रॉम वेरी यंग बिकॉज ही स्टार्टेड फ्रॉम क्लास 8 और प्री फाउंडेशन लाइक दैट. सो आई थिंक आई ऑल्सो बिलीव दैट यू नो जितने जल्दी हो सके अगर स्टूडेंट्स अगर प्रिपेयर कर सकते हैं अगर उनके पास कैपेबिलिटी है अगर उनके पास एवरीथिंग मैटर्स प्रैक्टिकली उनका यू नो एनवायरमेंट द एनवायरमेंट दे आर स्टडिंग करेंटली द स्कूल एवरीथिंग इफ दे कैन आई थिंक दे शुड स्टार्ट फ्रॉम वेरी बिगिनिंग फ्रॉम वेरी यू नो क्लास 8 क्लास 9 क्लास 10 उनका एक बेस पूरा कंप्लीटली बन जाएगा. सो ओके सर. सो ये तो कंप्लीटली आपका क्लास का जो कोचिंग है या फिर एनलाय है इंटीग्रेटेड है ये सब का पूरा कंप्लीटेड डिस्क्रिप्शन हो गया. आप जब सब क्लास लेते हैं आप जब एक क्लास लेते हैं तो देर आर 5-10% ऑफ द स्टूडेंट्स वर एक्स्ट्राऑर्डिनरी ब्रिलियंट हु आर एक्सेप्शनल. उसमें से उसके बाद जो नेक्स्ट कैटेगरी आते हैं वो थोड़ा एवरेज होते हैं उनमें से भी रिजल्ट अच्छे खासे दे देते हैं. वट वुड बी योर एडवाइस to the students who are not who also study as well but can't you know produce results jo class ke jo let's say for the lack of the better word jo let's say backbenchers jo jiska result jo padhte bhi hai mehnat bhi karte hai lekin unse result nahi ho pa raha physics ke topic mein kyunki unko aise bahut sare students honge jisko physics bahut tough lagta hoga unke liye aapka advice kya hoga sir kaise prepare karna hai abhi ek to hai ki hum log class mein jo padhate hain to third to ya to ब्रिलियंट स्टूडेंट हो या एवरेज लेवल का या थोड़ा वीक सबके लिए तो हम लोग थ्योरी और क्लास लेक्चर तो सेम डिलीवर करते हैं. और हम लोग का जो मटेरियल भी बना हुआ है उसमें लेवल 1 लेवल 2 लेवल 3 इस टाइप का बना हुआ है. तो उस लेवल के बेसिस पे हम लोग जो अच्छे स्टूडेंट होते हैं हम लोग बोलते हैं सारे लेवल करो और जो थोड़ा वीक रहते हैं उन लोग बोलता हूँ एटलीस्ट लेवल 1 लेवल 2 कर लो. तो इससे ऐसा होता है कि ब्रिलियंट जैसे कुछ लोग एम्स में क्वालिफाई कर जाते हैं कुछ नीट के थ्रू अच्छे मेडिकल कॉलेज में चले जाते हैं कुछ लोग जो वीक हैं वो लोग भी अगर लेवल 1 लेवल 2 अच्छे सॉल्व कर लेते हैं वो भी स्टेट लेवल में कहीं ना कहीं वो लोग सेट कर जाते हैं. तो रिजल्ट तो अच्छा खासा हम लोग का रहता है.
और फिजिक्स में एक बात कहना चाहेंगे कि स्टूडेंट लोग हैं फिजिक्स को, खासकर मेडिकल वाले टफ लेते हैं, उसको फिजिक्स को टफ लेते हैं, इस कारण उन लोग का माइंडसेट ऐसा बन जाता है या तो फिजिक्स बहुत ज्यादा पढ़ते हैं या बिल्कुल छूते ही नहीं है, तो इस कारण है कि बैलेंस नहीं बन पाता। और किसी कंपटीशन को क्वालिफाई करने के लिए हमें तीनों सब्जेक्ट में इक्वल बैलेंस चाहिए, तभी क्वालिफाई करेंगे। मान लो फिजिक्स आपका वीक है, आपने पढ़ाई नहीं, बट एग्जाम में जो क्वेश्चन आया वो बिल्कुल बेसिक फंडामेंटल पर लेवल पे आया, तब क्या करेंगे, तब तो आपका लॉस हो जाएगा। तो थोड़ा भी फिजिक्स पढ़ोगे और पढ़े होते हैं तो फंडामेंटल आपसे सॉल्व हो जाता है। तो मेरा कहना है फिजिक्स हो या केमिस्ट्री हो या बायो मैथ जैसा भी हो, सारे सब्जेक्ट को आप इक्वली वेटेज दोगे तभी आप अच्छे एग्जाम क्वालिफाई करोगे, या तो एंथ लेवल या स्टेट लेवल या मेडिकल, अच्छे से मेडिकल कॉलेज इंजीनियरिंग कॉलेज में एडमिशन चाहते हैं तो उसके लिए आपको ये स्ट्रेटजी रखना पड़ेगा। ओके सुमित, सुनीत आई वुड लाइक टू आस्क यू वन क्वेश्चन। सुमित, जो तुमने प्रिपरेशन किया था कंप्लीटली, तो obviously you must have a dream, you must have set up and you know a target for yourself. So for current students jo abhi aaj is baar jo NEET de rahe hai, these kind of targets, this kind of you know aims that whatever they have, how important it is to drive up their motivation. Because हम लोगों ने अभी जैसे मैंने तुमसे इससे पहले questions पूछे थे, हम लोगों ने बात किया कि you know the mentality, the you know never give up attitude जैसे होना चाहिए। अभी जैसे एग्जाम्स दे रहे हैं वो लोग, अभी एग्जाम्स देने वाले हैं, पेंडेमिक सिचुएशन के वजह से उनके पास हुआ क्या, जो प्रिपरेशन लेवल था जो उन लोग का, उन लोगों ने लास्ट ईयर से जो स्टूडेंट्स का जो मेंटल लेवल हो गया है कि जो एग्जाम अप्रैल में होने वाला था, मई में होने वाला था, वो एग्जाम जाके सेप्टेम्बर में हो रहा है, तो जो टारगेट है एम्स में मुझे मिलना है, मुझे एक एम्स का एक सीट चाहिए, मुझे वो एम्स का सीट ही चाहिए, तो ये जो टारगेट है वो कितना इंपॉर्टेंट है एक स्टूडेंट के लाइफ में। देखिए मैं तो बोलूंगा इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू हैव अ डेफिनेट गोल, कि मान लीजिए मेरा ड्रीम इंस्टीट्यूट एम्स दिल्ली है कि मुझे उसके लिए ही पढ़ना है, तो ऑब्वियसली आप उस हिसाब से वर्कअप करोगे, हार्ड पुट इन द एफर्ट, बट आई विल आल्सो स्ट्रेस कि फॉल बैक ऑप्शन जरूर रखिए, वरना ऐसा होता है कि मुझे एम्स दिल्ली ही मिलना था, नहीं मिला तो बच्चे डिमोटिवेट हो गए, एकदम डिप्रेशन, ऐसी नहीं है। एट द एंड देखिए एम्स दिल्ली में आप पीजी भी कर सकते हैं बाद में, इट्स नॉट नेसेसरी कि वहाँ नहीं मिला तो जिंदगी बर्बाद हो गई, ऐसे बिल्कुल नहीं है। यू कैन गिव जिपमर एज अ फॉल बैक ऑप्शन, पेरिफेरल एम्स को आप ऑप्शन रख सकते हैं, इवन बाहर के जो दूसरे स्टेट्स के जो प्रेस्टिजियस एमएएमसी हो गया, किंग जॉर्ज मेडिकल कॉलेज, जितने भी प्रेस्टिजियस मेडिकल कॉलेजेस है जो नॉट एम्स बट अदरवाइज सेंट्रल जो स्टेट लेवल के होते हैं, इवन अपने असम के जो जीएमसी वगैरह है, बात ये ना जो बोलते हैं ना इंग्लिश में, इफ यू एम फॉर द स्टार्स यू विल फॉल एट द मून, वर्स्ट पॉसिबल थिंग वही है कि अपने सितारों के लिए छलांग लगाई थी, कम से कम चांद पे पहुंच गए, तो वो भी एक फैक्टर जरूर आता है। तो ऑब्वियसली मैं तो बोलूंगा अगर आपका लॉन्ग टर्म गोल है कि जी मुझे लाइक टू इयर्स आपने इलेवेंथ में एडमिशन लिया है, मुझे एम्स दिल्ली पहुंचना है, फिर आपको उसको तोड़ के शॉर्ट ये कर लीजिए कि ठीक है एक साल का ये कोर्स है, मैं इसको कैसे तोड़ू, हाउ विल आई, इस हफ्ते में मुझे ये कवर करना है, फिजिक्स में, मैकेनिक्स वगैरह, केमिस्ट्री में बेसिक्स करने हैं, बायोलॉजी का इतना करना है, छोटे छोटे गोल्स के थ्रू आप छोटे छोटे करके बिल्डअप कीजिए, ताकि हाँ जब लेवल, जब टाइम आएगा आपको बैठने के लिए एग्जाम के लिए, देन यू नो दैट मैंने इतना मेहनत डाला है, मैंने टेस्ट किए हैं, आई हैव सीन हाउ आई डू, एंड ऑब्वियसली सर ने बोला कि मॉक टेस्ट जरूर अटेंड कीजिए, इट्स वेरी नेसेसरी, ताकि यू कैन अंडरस्टैंड, आप मेजर कर सकते कि हाउ प्रिपेयर्ड आई एम, एंड स्पेशली अभी जितना हाइपर कम्पिटिटिवनेस हो गया है सब जगह से, क्योंकि सारे बच्चे अभी लगे पड़े हैं, सो यू कैन मेजर हाउ, वट इज माई स्टैंडिंग बिटवीन दिस ऑल ओवर इंडिया कॉम्पिटिशन। और मैं हमेशा स्ट्रेस करूंगा कि ये कभी मत भूलिए कि आपका कॉम्पिटिशन पूरे इंडिया के बच्चों के साथ है, ये नहीं कि बस मेरे स्कूल के बच्चों के साथ है, मेरे कोचिंग के बच्चों के साथ है। ऑब्वियसली ये भी नहीं बोल रहा कि एकदम हाइपर कम्पिटिटिव नहीं होना है, ये बहुत ही नेगेटिव एक टॉक्सिक हो जाता है कि मैं ही जाऊंगा वो नहीं, बिल्कुल नहीं, थिंग इज इट शुड बी फॉर योर ओन, ये विन विन सिचुएशन, कि मैं अपने आप के लिए पढ़ रहा था कि मैं पहुंच सकूं, गिविंग एग्जाम्स और ये करके आपको कम से कम पता चलता है कि ये मेरा वीकनेस है, ठीक है इसमें मुझे करना है, तो ऐसे ऐसे करके हर दो हफ्ते एग्जाम दे रहे, हर एक महीने, ठीक है इतना आया इतना आया, यू कैन फिनिश ऑफ। और जिस सर ने बोला कि अगर आप जस्ट दो हफ्ते बाकी एग्जाम के लिए, तो जस्ट फोकस ऑन स्ट्रेंथ्स, क्योंकि वीकनेस के लिए टाइम है नहीं, तो मैं तो ये बोलूंगा जब तक टाइम है आपके पास, दो साल, क्योंकि मेरे साथ भी बहुत लोग यहाँ पे जो लोग एक साल ड्रॉप दे के आए, दो साल ड्रॉप दे के आए, तो उनका मेन वही था, उनको या तो 11th में कोचिंग का मालूम नहीं रहता है, या तो वो लोग इतना एफर्ट नहीं डाले थे कि हो जाएगा बाद में करके, सो इट्स बेटर इफ यू फिनिश इट ऑफ देन एंड देयर,
तो मैं तो यही बोलूंगा जिन लोग का एग्जाम डिले भी हो रहा है ना, टेक इट इज अ ब्लेसिंग, छह महीने और मिल रहे, जो जो वीकनेसेस आपने छोड़ दिए थे, सपोज न्यूक्लियर फिजिक्स नहीं पढ़ा आपने, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री बस थोड़ी सी छोड़ के रख दी थी, उस पर काम कर लीजिए अभी जितना हो सकता है, ऑब्वियसली रिवाइज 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 एज मच एज यू कैन, जो हम लोग को भी बोला जाता है यहाँ पे, जो अभी जो लोग पीजी के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं मेडिकल मेडिसिन में, तो वी हैव 19 सब्जेक्ट्स हियर, जो पहले तो बस 3 थे, अभी 19 सब्जेक्ट पढ़ के जाने हैं, तो उसके लिए भी सब ये पहले बार पढ़ो फिर रिवाइज करते रहो, इट ऑलमोस्ट बिकम्स ये एज अ डॉक्टर इट्स एक्सपेक्टेड फ्रॉम यू, आपको पेशेंट बोलेगा कि सर ये क्या खाओ क्या दवाई लो, तो आपको दवाई का नाम साथ में कितना डोज कितने दिन क्या देना सब कुछ आपको याद होना चाहिए, तो दिस इज व्हाट वी साइंड अप फॉर, ऐसा भी नहीं कि आपको लगे फिर बहुत लोड है बहुत ज्यादा, नहीं ऐसा बात नहीं है, द फैक्ट दैट वी आर स्टडिंग इन दिस ये इट मींस वी आर केपेबल टू लिव अप टू दैट एक्सपेक्टेशन, उतना लोड हम लोग मेंटली हैंडल कर सकते हैं, तो कभी खुद को कोई मेंटली वीक मत समझो, अगर आप साइंस लिए हो कोचिंग कर रहे हो इसका मतलब यू आर मेंट फॉर इट, यू कैन डू इट, इसलिए आप हो यहाँ पे, तो इसलिए मैं तो बोलूंगा वही नेवर गिव अप नेवर गिव इन, काम करते रहो, जो भी आपको अगर डिले हो रहा है ये हो रहा है तो कंप्लेसेंसी मत आने देना कि यार अभी छह महीने बाद एक महीना में छोड़ देता हूँ, फिर आप कैच नहीं हो, वो बैकलॉग बन जाएगा आपके, बिकॉज सी एवरीथिंग स्पेशली आजकल के बच्चे स्मार्टफोन से इतने लगे रहते हैं, तो ऑब्वियसली उनके अटेंशन स्पैन भी उतना नहीं है, प्लस फिकल माइंडेड रहते हैं, तो ऑब्वियसली अगर मैंने छह महीने पढ़ा है एंट्रेंस के लिए एक महीना गैप दे दिया तो धीरे धीरे कॉन्सेप्ट और ये सब प्रैक्टिस दिमाग से उड़ता रहता है, तो यू हैव टू बिल्ड इट एंड एज आई सेड एंजॉय करते रहो द प्रोसेस एंड जस्ट गो थ्रू इट गो विद इट, मेन थिंग वही कि आप डिसिप्लिन के साथ करते रहे एंड मोटिवेट योरसेल्फ एंड ट्राई टू स्टे एज मेंटली हेल्दी एज पॉसिबल, जैसे बोला कि सबका सपोर्ट सिस्टम होता है फैमिली फ्रेंड्स प्रोफेसर टीचर्स एवरीवन, सो मेक द बेस्ट यू कैन, सो अभी हम लोग एक ब्रेक के लिए एक शॉर्ट ब्रेक के लिए हम रुकेंगे, उसके बाद हम लोग थैंक यू नोट्स के लिए फिर से वापस मिलेंगे, थैंक यू अभिषेक। Okay, welcome back, Sunit and Prahlad sir. Thank you, both of you. Sunit, thank you very much for joining us. Tumhari busy schedule ke beech mein bhi. And I hope that you do best. You become an exceptional doctor. And, you know, LCC ka naam roshan kar rahe already. Very good. Very happy to talk to you. Thank you for being here. Prahlad sir, as always, it's a pleasure. आपसे जब भी बात करते हैं आपका इनसाइट्स एंड एवरीथिंग इज वेरी यू नो वेरी इंटरेस्टिंग टू हियर टू एंड आई होप द स्टूडेंट्स और एनीवन हु हैज जॉइंड टुडे और वी विल सी दिस वीडियो ऑन फेसबुक आफ्टर दिस आई थिंक दे विल बेनिफिटेड विद बोथ ऑफ यू योर यू नो इनसाइट्स व्हाटएवर यू हैव सेड व्हाटएवर यू हैव एक्सप्लेन्ड हाउ टू प्रिपेयर एंड एवरीथिंग लाइक दैट आई होप दिस विल हेल्प अ लॉट ऑफ स्टूडेंट्स थैंक यू सर थैंक यू सुनीत एंड इसी तरह हमारे अगले एपिसोड्स भी होंगे बहुत सारे टू लिसन टू दीस काइंड ऑफ एपिसोड्स टू लिसन टू हियर व्हाट एक्सपर्ट्स हैव टू से अबाउट दिस एंड यू नो एक्स स्टूडेंट्स ऑफ एलसीसी एंड एलआई हु हैव डन एक्सेप्शनल इन द करियर
टू लिसन टू देम प्लीज जॉइन इन फॉर द नेक्स्ट एपिसोड. और इसके लिए हमारे फेसबुक पेज पे एपिसोड्स लाइव होते हैं, तो फिर फेसबुक पेज भी लाइक करके रखिएगा. थैंक यू वेरी मच. थैंक यू सो मच. थैंक यू.